रोज़ रोज़ नाश्ते में क्या बनाऊँ समझ नहीं आता। कभी पोहा चल जाता है, कभी सूजी का चल जाता है, सूजी की ब्रेड चल जाती है, कभी सैंडविच चल जाता है, कभी परांठे चल जाते हैं। बट हार के कुछ ना कुछ तो डिफरेंट बनाना ही पड़ता है ना। तो आज मैंने आपके लिए डिफरेंट रेसिपी लेके आई हूँ। आलू और अंडे का एक सैंडविच लेके आई हूँ जो कि बहुत ही लाजवाब बना था। तो इसमें आपको कुछ नहीं चाहिए, आलू चाहिए, अंडे चाहिए और बेसिक से मसाले चाहिए। ये सब चीज़ें हैं आपके पास तो आप ये परफेक्ट नाश्ता बना सकते हो। अपने हस्बैंड को इम्प्रेस करो, फैमिली को इम्प्रेस करो, अपने बच्चों को इम्प्रेस करो, बहुत टेस्टी बनता है। तो आप एक बार तो बनाना बनता है इसको, और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी कि नहीं। और जाते जाते लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। बाय।